तो दोस्तों, अगर आपके पास रियलमी कंपनी का स्मार्टफोन है, रियलमी कंपनी के स्मार्टफोन में अगर आप लोग किसी को कॉल करने के बाद अगर आपकी आवाज़ आगे वाली पर्सन को नहीं जाती और सामने वाली पर्सन की अगर आवाज़ आपको सुनाई नहीं देती है, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। आज मैं आपको इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ, इसीलिए आपको इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखना है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो देखिए, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको आपके स्मार्टफोन में एरोप्लेन मोड जो होता है इसको एक बार ऑन ऑफ करना है। उसके बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे की साइड में एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है ऐप एंड परमिशन। यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे सबसे ऊपर एक ऑप्शन आता है ऐप मैनेजर का। अगर आपके स्मार्टफोन में आपको ऐप मैनेजर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, आप लोग ऐप लिस्ट लिख के सर्च कर सकते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे आपके स्मार्टफोन में जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है वो सभी यहाँ पे आपको नज़र आ जाते हैं। तो आपको नीचे की साइड में आना है। यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड में एक ऑप्शन आपको नज़र आता है 3 डॉट्स का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। शो सिस्टम वाले ऑप्शन पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे नीचे की साइड में स्क्रॉल डाउन कर देना है। यहाँ पे एक ऑप्शन है ऐप मैनेजमेंट सर्विस कॉल मैनेजमेंट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे सबसे ऊपर एक ऑप्शन आता है स्टोरेज का, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद क्लियर कैजुअल ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद क्लियर डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एडिशनल सेटिंग या फिर सिस्टम मैनेजमेंट का एक ऑप्शन आपको नज़र आएगा। यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक कर देंगे नीचे की साइड में एक ऑप्शन है बैकअप एंड रीसेट, इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आता है रीसेट नेटवर्क सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे नीचे की साइड में एक ऑप्शन है रीसेट सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आपका पासवर्ड वेरीफाई करना है और आपके स्मार्टफोन में नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है। उसके बाद आपके स्मार्टफोन को रिस्टार्ट करना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।